Hello guys, today I am going to teach you highest power of 22 in 200 factorial पार्ट 12 है फ्रेंड। देखिए 22 है, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, 11 इंटू 2 कर सकते हैं फ्रेंड। अब इसको क्या करेंगे, 200 को पहले 11 से काटेंगे फ्रेंड। देखिए जब 11 से काटेंगे कितने बार कटेंगे, देखिए 18 बार। फिर कितने बार कटेगा, 11 11 एक बार कट जाएगा फ्रेंड। ये कितना हो जाएगा, 11 की पावर 19 आ जाएगा फ्रेंड। अब ये अब इसको करेंगे फ्रेंड। देखिए 200 को 2 से काटेंगे। अब देखिए 100 बार कटेगा, फिर 50 बार कटेगा, फिर 25 बार कटेगा। ऐसे दिख रहा है ज़्यादा पावर हो रही है, 100 से ऊपर ही हो रही है। तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका हाईएस्ट हो जाएगा, ये मिनिमम हो जाएगा। तो फाइनली आंसर क्या हो जाएगा, 11 की पावर 19 आ जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।